morning to all. I take the privilege of hosting this seminar on the occasion of International Women's Day, and it's my pleasure to welcome you all in this wonderful seminar organized by Mechanical Engineering Department, BBD ITM Lucknow. But before commencing the program, I would like to express my gratitude to Professor Dr. S.S. Chauhan, sir, Director, BBD ITM Lucknow, Professor Dr. R.R. Yadav, sir, HOD Mechanical Department, BBD ITM Lucknow, and Professor Neha Gupta, ma'am, Program Coordinator, Mechanical Department, BBD ITM Lucknow, and various other faculty coordinators for organizing such kind of events. Our speaker for today is Professor Dr. Savita Upadhyay, ma'am, Director, Pharmacy, Ambikeshwar Group of Institutions, Lucknow. Her achievements include academic in charge at Faculty of Pharmacy at BBD NIIT Lucknow. Ma'am had successfully fulfilled the responsibility of head examiner pharmaceutical chemistry during the evaluation of end semester examinations at AKTU Lucknow. She had also been one of the founder members of pharmacy department at Goel Institute of Pharmacy and Sciences. Ma'am is also an expert in handling some precious instruments such as Now I would invite Professor Dr. R. N. Yadav, sir, to say some kind words. Thank you. Firstly, I would like to welcome our speaker, Professor Savita, ma'am, on the behalf of BBD Educational Group. Today, on the occasion of International Women's Day, that is a proud moment for us to welcome here. Thankful for the organizing to manage this type of event, basically focused to the gender equality. Or just like government, women's day ke also ma'am ka is tarah ka gender equality pe focus karte hue agar speech deliver karti hain to hamare liye bahut valuable hoga. और ओबियसली मैम को हम बताना भी चाहेंगे कि डिपार्टमेंट ऑफ मैकेनिकल इंजीनियरिंग ओबियसली फुल ऑफ दी वुमेन्स स्ट्रेंथ और हमारे पास 3 फैकल्टी मेंबर्स हैं जो कि कंटिन्यूसली मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट को वुमेन्स के टर्म में एम्पावर करती है और हमारे साथ साथ स्टूडेंट भी फीमेल एसोसिएटेड हैं तो इसके लिए भी हम मैम से रिक्वेस्ट करेंगे कि बच्चों के साथ साथ अपने नॉलेज को शेयर करते हुए वुमेन्स को भी इस फील्ड में बिकाज आपकी मैकेनिकल एक हार्ड कोर ब्रांच और वुमेन्स एम्पावर होने की यहाँ पे बहुत जरूरत है और स्टूडेंट यहाँ पे थोड़ी सी फील फियर होते हैं कि नहीं दैट इज ए टफ और हार्ड कोर सब्जेक्ट है और डिफरेंट टाइप की सॉफ्टवेयर की तरफ से ज्यादा फोकस करते हैं तो यहाँ पे भी हमारा मैम से रिक्वेस्ट रहेगा कि जेंडर इक्विटी के साथ साथ जो है इसको भी एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू को भी अपने थीम में इसको इनको कॉर्पोरेट करेंगे ओब्वियसली आई थिंक दैट होल द presentation obviously not consider as a presentation discussion will be beautiful for the year or motivating student to the gain the in term of the society for equality in term of genders so thank you ma'am aapne humko join kiya aur hamare presentation ko accept kiya thank you ma'am now over to the coordinator host Mr. Ojas with a note that women are the real architects of society I would invite Professor Dr. Savita Upadhyay, ma'am, to continue with the webinar. Thank you, coordinator sir. Thank you, Ravin sir. Sir, मैं एक चीज बोलना चाहूंगी मेरे यहाँ से बच्चे ज्वाइन करना चाह रहे हैं बट वो शायद इंटर नहीं हो पा रहे हैं कुछ प्रॉब्लम शायद हो रही है प्रोफेसर रोहित ज्वाइन दी ऑल द पार्टिसिपेंट्स उनको अलाउ करें नहीं मैम हम एंटर कर रहे हैं अब ज्वाइन हो रहे हैं मैम एंटर हो गए हैं सर हो गया यस ओके थैंक यू रवीन सर थैंक यू ने इतना अच्छा प्लेटफॉर्म मुझे दिया है थैंक यू ऑल कोऑर्डिनेटर्स स्पेशली गरिमा मैम नेहा मैम ऋषभ सर और सारे स्टूडेंट कोऑर्डिनेटर्स और जितने भी मैकेनिकल डिपार्टमेंट के टीचर हैं डायरेक्टर सर हैं सबको मेरी तरफ से थैंक यू कि उन्होंने मुझे ये प्लेटफॉर्म दिया है कि अपनी बात को मैं बोल सकूँ जैसे सर कह रहे थे कि गर्ल्स मैकेनिकल में आने से थोड़ा सा डरती हैं हमारा आज का जो दिन है वो इसी चीज पर है कि हम अपनी जेंडर इक्वेलिटी को कैसे मेंटेन करें कैसे उन चीजों को वो करें तो उस अपनी बात को कहने के लिए मैं अपनी स्क्रीन को शेयर करना चाहूंगी गरिमा मैम मैं कर सकती हूँ स्क्रीन को शेयर अपनी यस मैम आप स्क्रीन शेयर कर सकते हैं ओके
यस मैम शेयर योर स्क्रीन ओके यस मैम विजिबल है ओके तो हम सब आज यहाँ पर इंटरनेशनल वुमेन्स डे को सेलिब्रेट कर रहे हैं। इंटरनेशनल वुमेन्स डे हमारे साथ बहुत सारे, जैसे सर ने कहा कि हमारे मैकेनिकल में वुमेन्स जो है वो ज्यादा है, एज अ फैकल्टी ज्यादा है, तो हम सब ये जान रहे होंगे कि वुमेन्स डे हम क्यों सेलिब्रेट कर रहे हैं और आज के दिन क्यों सेलिब्रेट कर रहे हैं इंटरनेशनल वुमेन्स डे। इसके पीछे 1908 में अमेरिका में जो यूरोप वो थी, न्यूयॉर्क शहर की जो वुमेन्स थी, मेरी आवाज आ रही है? यस मैम ऑडिबल है, आप ऑडिबल है। ओके ओके, न्यूयॉर्क शहर में वुमेन्स जो थी 15,000 वुमेन्स, इन्होंने अपने ऊपर हो रहे उत्पीड़न के लिए एक आंदोलन शुरू किया कि हमें भी बराबरी का मौका मिलना चाहिए, हमें भी वोटिंग का राइट होना चाहिए। और उसके लिए इन्होंने पूरा एक मार्च निकाला उस सोसाइटी में अपने, और इसके बाद जो है 1909 में जाकर के उनका ये आंदोलन सक्सेसफुल हुआ। मींस उनको वोटिंग का अधिकार मिला, उनको बराबरी का अधिकार मिला। और फिर अमेरिका ने क्या किया कि वहां पर उस दिन को वुमेन डे के रूप में सेलिब्रेट करना शुरू किया। धीरे धीरे इनका अवेयरनेस वुमेन्स डे के लिए पूरे वर्ल्ड वाइड होती गई और फाइनली यूनाइटेड नेशन ने 8 मार्च को वुमेन्स डे के, इंटरनेशनल वुमेन्स डे के रूप में इसको सेलिब्रेट करना शुरू कर दिया। फिर इसके बाद जो यूनाइटेड नेशन है वो हर साल क्या करते हैं कि एक थीम प्रोवाइड करते हैं हमें अपने वुमेन्स डे को सेलिब्रेट करने के लिए, और इस बार की थीम है जेंडर इक्वेलिटी, टूडे फॉर सस्टेनेबल टूमोरो। इंटरनेशनल वुमेन्स डे हम 8 मार्च को मना रहे हैं, इसलिए मना रहे हैं क्योंकि हम इसमें जितने भी वुमेन्स हैं, हमारी वर्ल्ड वाइड वुमेन्स हैं, गर्ल्स हैं, इनके हिस्टोरिकल, कल्चरल और इनके पॉलिटिकल एकम्प्लिशमेंट को हम यहाँ पर सेलिब्रेट करते हैं। फाइनली ये वो टाइम है, ये वो दिन है जहाँ पर हम सारी वुमेन्स के जो भी उन्होंने क्लाइमेट चेंज में अडॉप्टेशन किए हैं, जो भी अपना स्ट्रगल किया है लाइफ में, उन सारे स्ट्रगल से होते हुए उन्होंने सोसाइटी को एक बेटर डेवलपमेंट की तरफ जो मूवमेंट किया है, उस चीज को हम सेलिब्रेट करते हैं। अब बात यह आती है कि हमारे भारत देश में इस दिन का कितना महत्व है, हम इस दिन को किस तरीके से सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि हम ऐसे देश में रह रहे हैं जहां पर हम खुद ही कह रहे हैं कि भारत हमारी माता है। मीन्स हम अपने देश को हम माता का दर्जा दे रहे हैं, माता। और उससे भी ज्यादा चीज, इम्पोर्टेंट चीज ये है कि हम हर 6 महीने पे वुमेन्स वीक सेलिब्रेट करते हैं। नवरात्रि मनाते हैं, नव दुर्गे की पूजा करते हैं, हम शक्ति की आराधना करते हैं। और इसलिए हम यहाँ पर कहते भी हैं कि यत्र नार्यस्तु पूजयन्ते रमन्त्रि तत्र देवता। मीन्स जहां पर नारियों की पूजा हो रही है वहां पर देवता निवास करते हैं, और जहां पे ऐसा नहीं होता है वहां पे सारे काम निष्फल हो जाते हैं। भारत हमारा एक ऐसा देश है जहां पर अगर हम पुराना अपना इतिहास उठा करके देखें तो यहाँ पर महिलाओं ने पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिला करके हर हर दिशा में काम किया है, चाहे वो रानी लक्ष्मीबाई हो, चाहे वो इंदिरा गांधी हो, चाहे वो सीता माता हो, कोई भी है, उन्होंने कंधे से कंधा मिला करके अपना पूरा योगदान दिया है और अपने प्रेजेंस को वहां पर एस्टेब्लिश किया है कि वो पूरा कंधे से कंधा मिला करके चल सकते हैं। फिर क्या कारण है कि हमें ये आज ये डे सेलिब्रेट करना पड़ रहा है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि जैसे जैसे पीढ़ी दर पीढ़ी चेंज हुआ, हमारा समाज बदलता गया, हमारे समाज की सोच में भी चेंज आता गया। हम लोग पहले कहते थे कि स्त्री या फीमेल को हम देवी के तुल्य मानते थे, लेकिन अब क्या है, धीरे धीरे हम पाश्चात्य संस्कृति की तरफ इतना ज्यादा झुकाव हमारा होता जा रहा है कि हमारी सोसाइटी में भी वो चेंज आता गया कि वो भी चीजें चेंज होती गई। तो उसमें हम लोग देखते हैं कि बहुत सारी चीजें हैं जो हम अपने आसपास देख पाते हैं, जैसे कि क्या सोसाइटी हमारी सोच रही है, उसमें
सबसे पहली चीज आती है, हम सब वर्किंग है, हम सारे पढ़ भी रहे हैं सारी चीजें, तो उसमें सबसे पहली चीज हम देखते हैं कि एक 90% लोगों का एक मानना होता है कि वुमेन आर नॉट गुड लीडर, मीन्स वुमेन गुड लीडर नहीं हो सकती है। और अगर इसका एक और एग्जांपल हम अपने यहाँ देखें तो हम लोग कहते हैं कि रानी लक्ष्मीबाई को उनके यहाँ के अधिकतर नेता या अधिकतर जो उनके दरबारी लोग थे उन्होंने उन्हें लीडर मानने से मना कर दिया था, मींस कि चार साल पूरा होती दिखा कर भी फार्म डी एम फार्म ना करें का है? मेरी आवाज आ रही है? हेलो, यस मैम, ऑडिबल है? यस मैम। ओके ओके, बीच में आवाज आ रही थी। जितनी भी मेन सोसाइटी है उसको ये लगता है कि वुमेन एक गुड लीडर नहीं हो सकती है। जैसे मैं रानी लक्ष्मीबाई का ही एग्जांपल दे रही थी कि जब उन्हें अपना देश संभालना पड़ा, देश के लिए वो करना पड़ा, तो उनके ही दरबारी उनके अगेंस्ट हो गए कि ये एक महिला हमारे देश को क्या बचा सकती है। लेकिन फाइनली आज उनके काम और उनके त्याग को हम सभी किसी से, हम सभी से कोई छुपा हुआ नहीं है वो। दूसरी चीज है कि मेंस का या जो हमारी सोसाइटी का मेन है उसको हम मेन या वुमेन ना कह के हम अपनी सोसाइटी को ही कह दें कि वो ये सोचते हैं कि वुमेन शुड नॉट बी एजुकेटेड, वुमेन को शिक्षा का अधिकार नहीं है या उसे शिक्षा नहीं मिलनी चाहिए या वो उसको पढ़ना नहीं चाहिए। जैसे अभी क्या बहुत टाइम का हो गया है, मलाला का एग्जांपल आपको याद होगा कि वो एक आतंकवादी नहीं चाहता था कि वो कॉलेज जाए, वो स्कूल जाए, तो उसके सिर में गोली मार दी, लेकिन उसने स्ट्रगल किया, स्ट्रगल करने के बाद फाइनली वो उसको नोबेल पीस प्राइज मिला है। नेक्स्ट जो आता है हमारी सोसाइटी की थिंकिंग है कि वुमेन शुड नॉट बी पेड इक्वल टू मैन, मीन्स सेम काम के लिए हम जो काम कर रहे हैं जितना टाइम हम दे रहे हैं उतना ही टाइम आप एक मैन भी दे रहा है, लेकिन उसमें क्या है कि इनको लगता है कि उतना इक्वली पेड हम नहीं कर सकते हैं। आजकल बहुत सारे जो डेली वेजेस के काम करते हैं जो लेबर वर्कर हैं या बहुत सारे इस तरीके से कोल माइन में काम कर रहे हैं या बहुत सारे मल्टीनेशनल कंपनीज हैं इस तरीके से कि उनको लगता है कि इक्वली पेमेंट हम उनको नहीं कर सकते हैं। सिंपल वुमेन शुड नॉट वर्क, ये तो हमारे मीन्स हर दूसरे घर में हम लोगों को सुनने को या देखने को मिल जाएगा कि महिलाओं को बाहर जाके काम करने की क्या जरूरत है, उन्हें घर पे ही रहना है, घर पे रह करके अपनी जिम्मेदारियों को देखें। घर की जिम्मेदारी भी होती है लेकिन ये एक सोच सोसाइटी में डेवलप हो रही है कि उन्हें बाहर जा करके काम करने की जरूरत नहीं है, उन्हें घर पे ही रह करके अपनी चीजों को देखना है। इन सारी चीजों में प्रॉब्लम क्या है, मीन्स इतनी चीजें हैं ये सोसाइटी में जो ये चेंजेस है या जो सोसाइटी की ये थिंकिंग है कि गुड लीडर नहीं हो सकते हैं या फिर उनको एजुकेशन का राइट नहीं है या फिर वो काम, तो इन सब में प्रॉब्लम क्या है। मुझे सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो लगती है अभी तक, जो मुझे लगता है कि प्रॉब्लम वुमेन खुद ही अपने आप में एक प्रॉब्लम है। आपने भी देखा होगा कि कोई अगर एक काम करने के लिए कोशिश करता है या कुछ अलग हट के काम करने की कोशिश करता है तो पीछे से 3 महिलाएं ही होती हैं उसको रोकने वाली कि आप ये काम नहीं कर सकते हो, आप वहां नहीं जा सकते हो, इस चीज को नहीं कर सकते हो। तो वो एक सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है हमारी सोसाइटी का वो वुमेन ही है वुमेन के लिए, क्योंकि उसको ही रोक देना होता है। एक कदम वो आगे बढ़ाएगी, पीछे से 3 आपको खींचने वाले हो जाएंगे। इसमें मैं एक स्टोरी भी पढ़ रही थी कि एक दुकानदार होता है, उसने क्या एक बॉक्स में केकड़ों को रख रखा होता है, ओपन बॉक्स होता है और केकड़ों को रखा होता है उसने। उसके बाद एक आदमी उसके पास आता है, वो बोलता है कि आपने ये बॉक्स को ओपन रखा है, ये सारे निकल करके चले जाएंगे। तो वो बोलता है नहीं, ये फीमेल केकड़े हैं, ये एक निकलने की कोशिश करेगा तो 3 इसकी टांग खींच लेंगे, तो वो इसी में रहेंगे, वो निकल के नहीं जाएंगे। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है सोसाइटी की, चाहे मैंने फेस की हो या जितने लोग भी यहाँ पर सुन रहे हो, वो सबने ये चीज फेस की होगी कि आप अगर कुछ भी करने जा रहे हो तो 3 लोग आपको 4 लोग आपको रोकने वाले वो फीमेल ही होते हैं। फिर नेक्स्ट जो हम लोगों का सबसे बड़ा ड्रॉबैक है, लैक ऑफ एजुकेशन। अगर आप गांव में चले जाएं, गांव में भी क्या, शहर में भी आप कई जगहों पे देखेंगे
कि शिक्षा का बहुत अभाव है. कहते हैं ठीक है आप नॉर्मल कोर्स कर लो, बीए कर लो, वो कर लो, आपको कोई टेक्निकल एजुकेशन की क्या जरूरत है. लड़के को टेक्निकल एजुकेशन दे देंगे लेकिन लड़की को सोचेंगे कि उसको टेक्निकल एजुकेशन की क्या जरूरत है. और गांव में तो बेसिक एजुकेशन की भी बहुत प्रॉब्लम है. वहां पर बेसिक एजुकेशन भी दिलाना उनके लिए लगता है कि ठीक है करना क्या है, रोटी ही तो बनाना है, चौका चूल्हा संभालना है, तो इनको एजुकेशन की क्या जरूरत है. दुनियादारी सीखे, दुनियादारी के साथ साथ एजुकेशन की भी जरूरत है. फिर नेक्स्ट जो होता है वो पैतृक जो सत्ता का सोच है कि बेटा ही चीजों को संभालेगा या बेटा ही कर सकता है या बेटा ही चीजों को आगे फॉरवर्ड कर सकता है. जो भी चीजें हैं इस सोच को भी, पैतृक सत्ता की सोच को भी हमको चेंज करना पड़ेगा. ये भी एक बहुत बड़ा इश्यू है, बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि जो वुमेन एम्पावरमेंट में जो प्रॉब्लम आती है. इतनी सारी चीजें, इतने सारे प्रॉब्लम्स हैं कि गुड लीडर नहीं हो सकते हैं, एजुकेशन की प्रॉब्लम है, घर से बाहर नहीं निकल सकते हैं, काम करने की जरूरत नहीं है, इन सारी चीजें हैं. तो इसमें हम क्या कर सकते हैं एज अ सोसाइटी, इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं कि हम अपने आसपास जो भी वुमेन का अचीवमेंट है, हम वो केकड़े ना बनके, टांग खींचने वाले केकड़े हमें नहीं बनना है. हमें सपोर्ट करना है कि हाँ अगर किसी ने कुछ अच्छा किया है, किसी वुमेन ने अच्छा अचीवमेंट किया है, तो उसको हम सेलिब्रेट करें. सेलिब्रेट करने के लिए सिर्फ 8 मार्च का दिन नहीं होना चाहिए. हमें लग रहा है किसी ने अच्छा काम किया, उस चीज को हम सेलिब्रेट करें. वुमेन इक्वेलिटी के बारे में हम उनको जागरूक करें कि हाँ वुमेन इक्वेलिटी है, मेल जिसको हम जेंडर इक्वेलिटी भी कह रहे हैं, तो हमें जेंडर इक्वेलिटी की तरफ भी जाना होगा. फिर हम लोग बार बार जेंडर इक्वेलिटी की बात कर रहे हैं और हमारा थीम भी है जेंडर इक्वेलिटी टुडे फॉर सस्टेनेबल टुमारो. तो मुझे लगता है सारे लोग हम लोग जानते हैं कि जेंडर इक्वेलिटी क्या है. मींस मेल और फीमेल हर काम के लिए बराबर हैं या उनको पूरा बराबरी का दर्जा मिलना चाहिए. जो काम मेल कर सकता है वो फीमेल कर सकती है, जो फीमेल कर सकता है वो चाहे वर्क स्पेस हो, चाहे होम हो, चाहे जो भी एक काम है वहां पर वो पूरा अपना अपनी प्रेजेंस को शो कर सकता है. इसको हम जेंडर इक्वालिटी बोलेंगे. जेंडर इक्वालिटी रिक्वायर्ड क्यों है? आपने देखा होगा कि चाइना में 90% वर्किंग पॉपुलेशन है वुमेन्स की, 90% वर्किंग पॉपुलेशन है. बांग्लादेश में 68% है. हेलो इंडिया का. हेलो आवाज आ रही है मेरी? हाँ हाँ आ रही, ऑडिबल है, ऑडिबल है मैम. ओके लेकिन इंडिया की अगर हम देखें वर्किंग पॉपुलेशन, फीमेल वर्किंग पॉपुलेशन तो सिर्फ 8% है. और ये वर्किंग पॉपुलेशन ईयर एवरी ईयर ये ड्रॉप कर रही है वर्किंग पॉपुलेशन. और तो और हम अगर वो देखें तो हम पाकिस्तान से भी जो फीमेल वर्किंग पॉपुलेशन है हम उनसे भी पीछे हैं. और कुछ कंट्रीज तो जैसे मैंने यहाँ पर लिखी है लिसोटो और रवांडा, इनका तो नाम भी हम लोगों ने नहीं सुना होगा, बहुत कम लोगों ने सुना होगा, इनसे भी हम पीछे हैं फीमेल वर्किंग पॉपुलेशन के. आप अक्सर आप देखिए ना कि जो हमारे पास क्रेडिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड में मेन के पास ही क्रेडिट कार्ड होल्डर रहता है. मींस अगर हम इंडिया की बात करें तो 92-94% जो है मेन जिनके पास क्रेडिट कार्ड होगा. 95% ऐसे मेन हैं जिन जो होम लोन हम ले रहे हैं, हम अपने नाम से ले रहे हैं, जैसे भी ले रहे हैं, लेकिन उसमें जो मेजर रोल है, जो एप्लीकेशन हम सिर्फ एप्लीकेशन को डाल देते हैं, लेकिन मेजर रोल जो है वो मेन के थ्रू ही होता है. स्लाइड आगे क्यों नहीं बढ़ रही? एक वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट जो इन्होंने वुमेन बिजनेस एंड लॉ में अपना वो किया था, प्रकाशित किया था, उसमें इन्होंने बताया कि 190 कंट्रीज में इंडिया जो है वो वुमेन को एम्पावर करने में 117वीं रैंक पे है. तो मतलब हम लोग सोच सकते हैं कि हम कितना पीछे जा रहे हैं. जो देश
सोने की चिड़िया होता था जो भारत में एक फीमेल को एक देवी की तरह मानता था, वहां पर अगर हम इन चीजों को पीछे करते जा रहे हैं, इस चीज को सोच नहीं रहे हैं, तो हम सारे देशों से पीछे होते चले जा रहे हैं। अब इसके लिए सोल्यूशंस क्या है, जो अगर हम ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट अगर हम चाह रहे हैं तो उसके लिए क्या सोल्यूशन है? सबसे बड़ा सबसे इम्पोर्टेंट सोल्यूशन है कि हमें केकड़ा नहीं बनना है, सोसाइटी को केकड़ा नहीं बनना है। दूसरा चीज है कि हमें उनके एलिमेंट्री एजुकेशन पे या उनके हायर एजुकेशन पे फोकस करना है, चाहे गांव का हो चाहे शहर का हो, उनकी बेसिक एजुकेशन पे हमें प्रमोट करना है, उनकी साइंटिफिक थिंकिंग को प्रमोट करना है। जो भी उनसे रिलेटेड केसेस हैं उनको रैपिड उनका डिस्पोजल होना चाहिए। फिर इसके बाद जो वर्क प्लेस है, वर्क प्लेस पर हमें सेफ एनवायरमेंट प्रोवाइड करना चाहिए, और मेनली जो भी वुमेन हैं गांव के लेवल की है या उनको बेसिकली हमें गांव पे फोकस करना है, उनको एजुकेट करने में, उनका साइंटिफिक थिंकिंग डेवलप करने में, या उनको घर से बाहर निकालने में, घर से बाहर मीन्स काम के लिए प्रमोट करने के लिए, फाइनेंशियली स्टेबल होने के लिए। उस चीज के लिए हमें ये देखना पड़ेगा कि अगर हम इक्वल राइट्स की बात कर रहे हैं तो हमें इक्वल ड्यूटीज को भी निभाना पड़ेगा। बहुत एक फाइन लाइन होती है राइट्स और ड्यूटीज में, कि हम बात तो कर रहे हैं कि हमें इक्वल राइट्स मिले, लेकिन क्या हम इक्वल ड्यूटीज को निभा पा रहे हैं? मींस कि क्या हम आर्मी में जाने के लिए उतना ही तैयार हैं जितना कि मेल तैयार हो जाते हैं? क्या हम बाकी जितनी भी ऐसी चीजें हैं जो मैन डोमिनेटिंग चीजें हैं उसमें क्या हम उतनी ही अपनी इच्छा से अपनी प्रेजेंस को हम वहां पर शो कर पा रहे हैं? अगर हम नहीं कर पा रहे हैं तो हमें इक्वल राइट्स की डिमांड करना भी हमारे लिए ठीक नहीं है, क्योंकि वो मींस हम हर बात पर एक आर्ग्यू करने लगते हैं कि नहीं हम फीमेल हैं तो हमारी लाइन अलग होनी चाहिए, हम फीमेल हैं तो हमें ये पहले प्रिविलेज मिले। लेकिन ये चीज नहीं होना चाहिए, अगर इक्वल राइट्स है तो हमें इक्वल ड्यूटीज भी निभानी चाहिए। अगर 9 to 10 एक मैन काम कर रहा है तो हमें उसी जॉब के लिए 9 to 10 काम करने के लिए बिल्कुल रेडी रहना चाहिए। अगर किसी भी कंडीशन में काम करना पड़े तो हम उस कंडीशन में काम करेंगे। फीमेल होने का वो करके उस चीज को हम उस चीज से बच नहीं सकते हैं या उस जिम्मेदारी से बच नहीं सकते हैं। तो इसलिए हमें ये चीज सबसे ज्यादा वो करनी है कि इक्वल राइट्स के साथ साथ हमें इक्वल ड्यूटी को भी एक्सेप्ट करना होगा। फाइनली टुगेदर वी कैन फोर्ज वुमेन्स इक्वालिटी, कलेक्टिवली वी कैन ऑल ब्रेक द बैस एंड सेलिब्रेट वुमेन्स अचीवमेंट्स। Let's raise awareness against the bias. It's time to take action for equality now. Thank you all. Thank you. Thank you, Shubham sir. Thank you, Garima ma'am. आवाज आ रही है मेरी? ओजस मैम ग्रुप से बाहर हो गया है। आवाज आ रही है मेरी? हेलो, हाँ जी मैम, ऑडिबल। थैंक यू मैम, थैंक यू सो मच मैम। नाउ आई वुड लाइक टू इनवाइट अवर एचओडी अरुण यादव सर फॉर वोट ऑफ थैंक्स। Ma'am, please wait. I think there is some technical problem. So please wait for a second. No issue. Okay, ma'am. Okay. अपना उसे क्या
गुड आफ्टरनून मैम. मैम एक्चुअली मैं एचओडी से मीटिंग में चले गए हैं, कोई मीटिंग अर्जेंट आ गई थी. एंड थैंक यू सो मच मैम फॉर द वंडरफुल सेशन. आपने वुमेन की इम्पोर्टेंस बताई हमें और हमें ये भी बताया कि वुमेन हमारे लिए इतनी क्यों इम्पोर्टेंस है, सोसाइटी के लिए वुमेन्स क्यों इम्पोर्टेंट है इतनी ज्यादा. इन सब चीजों से आपने हमें अवेयर कराया, इसके लिए मैम थैंक यू सो मच. एंड थैंक यू सो मच फॉर एक्सेप्टिंग अवर इन्विटेशन एंड स्पीकिंग फॉर दिस इंटरनेशनल वुमेन्स. थैंक यू सो मच मैम. Now I would request to all the participants to please fill the feedback link which was shared in your feedback box, chat box. Please wait for a sec. I am sharing the feedback link. Feedback link was shared in your chat box. Please fill the feedback link. Savita ma'am, if you want to leave, please leave. And thank you so much, ma'am. Thank you very much, ma'am. Thank you. Thank you. All the participants, please fill the feedback link, then leave the session. Meeting in the